गाड़ी हमारे पास आई है। ये देखिए गाड़ी में मिसिंग है, 3 नंबर और 4 नंबर काम नहीं कर रहा। ये देख रहे हैं, गाड़ी में मिसिंग बहुत है। ये देखिए 3 नंबर और 4 नंबर काम नहीं कर रहा। ठीक है, 1 नंबर ही काम कर रहा है और 2 नंबर भी काम कर रहा है, 3 नंबर और 4 नंबर काम नहीं कर रहा। तो अभी हमने इसको चेक किया है, इसमें ये 3 और 4 नंबर सिलेंडर का मसला है। तो अब हम इसको खोलेंगे, इसको चेक, हमने इसके इंजेक्टर वगैरह भी चेक किए हैं, करंट वगैरह सभी आ रहा है, सब कुछ आ रहा है, लेकिन गाड़ी के 2 सिलेंडर काम नहीं कर रहे हैं। तो जब इसका खोलेंगे इंशाल्लाह, हेड खोलेंगे, हेड खोलने पे फिर पता चलेगा कि इसमें वाज़े क्या मसला है। तो वीडियो के साथ रहिए, इंशाल्लाह दिखाते हैं आपको। जी, तो हमने इसका हेड वगैरह खोल लिया, तो वही उसका मसला निकला है जी। 3 नंबर और 4 नंबर इसका वाल वगैरह ख़राब हुए पड़े हैं। गाड़ी गर्म हुई थी जी, उनके कहने पे वो तो कहते नहीं हुई थी, लेकिन गाड़ी गर्म हुई थी जो पहले बता रही थी कि हर चीज़ चेक करने के बाद वही चीज़ है। इसका फिर मैं दिखा देता हूँ आपको सिंपल तरीका क्या इसका हुआ। ये देख लें, ये देख लें जी, ये जला हुआ है जी, ये यहाँ से जला हुआ है और ये भी हीट अप हुआ है। तो हेड हम इसका खरादे पे भेजेंगे, इसको रिपेयर कराने के बाद फिर हम इसकी फ़िटिंग दिखाएंगे दोबारा से। तो इंशाल्लाह गाड़ी हमारी ओके है। जो फॉल्ट था वो यही था कि इसका हेड गैस्केट क्रॉस हो गया जी। तो हमारा हेड भी आ गया है और हमने फ़िटिंग भी कर ली है। तो इसको हाफ फिटिंग यानी कि हेड फिट किया, टाइट किया। अभी इसके ऊपर एक और आती है, ये डबल इसकी आती है हेड टाइट। तो इसको फिटिंग करने से पहले जो एक मेन पॉइंट है वो आपको बता दूं, ये जो सुराख देख रहे हैं आप, ये वाले, तो इनकी कोशिश करनी है आपने कि आपको ज़ाहिर बात है यहाँ पे सिलिकॉन लगानी होगी इस एरिया में, ये इस एरिया में। ठीक है, तो आप बाहर सिलिकॉन लगाएं, यहाँ दरमियान में, और यहाँ पे सिलिकॉन आप इन सुराखों तक ना लगाएं, क्योंकि अगर सिलिकॉन यहाँ तक लगाई, ये सुराख बंद हुए तो गाड़ी का इंजन किसी काम का नहीं है। यही मेन है जो ऑयल देते हैं ऊपर, इनको भी ऑयल देते हैं, इनके यानी कि सारा ऑयल का फंक्शन इन्हीं में से है। नीचे से ऊपर आता है तो फिर नाले घुमा के, तो यही है मेन है। तो ये लिहाजा आप कोशिश करें कि इन सुराखों को बंद होना नहीं चाहिए, जो आपका तरीका जैसे भी हो। तो ये पॉइंट बंद नहीं है, क्योंकि केमों का जो ऑयल होता है ना, यहाँ पे केमें जो चलती हैं, ये देख लें, ये पॉइंट इनके हैं। तो ये केमों में यहाँ पे ऑयल आता है, तो इसी जगह से आता है। तो लिहाजा इसको फिटिंग करने के लिए करते हुए ये एहतियात करें। देखते रहें आगे वीडियो। तो फिटिंग के बाद टाइमिंग सेट पे आपको वीडियो दिखाते हैं इंशाल्लाह। लगा लिए, ये देखें इस एरिया में, ठीक है, इस एरिया में कोई सुराख नहीं है। आपने यहाँ पे नहीं लगानी, यहाँ पे इन पे नहीं लगानी, यहाँ से आप ऊपर लगा लो इस जगह से पूरा, ठीक है, क्योंकि ये सुराख ये जी भाईजान, ये इसकी फ़िटिंग कर ली है। ये ऊपर वाली ये जो आपको बताया था, ये यहाँ पे है, तो ये फ़िटिंग कर ली है। इंजन की टाइमिंग देख लें, ये इस जगह पे है, ये देख लें, ये इस जगह पे है, ये मूड इस जगह पे है, और ये इसकी ये निशानी एक कलर की, ठीक है, दूसरी भी सेम उसी पॉइंट पे है, ये देख लें, आप देख सकते हैं, सेम इसी पॉइंट पे है, ये देख लें। ओके हो गया। नीचे से आपको दिखाते हैं, नीचे से आप ये देखें, ये नुक्ता बना हुआ है,
ये बिल्कुल इसके, ये अब आप देखें ये नुक्ते के बिल्कुल छेद में है। ये इसकी टाइमिंग है। तो कामरी 2012 मॉडल है, ये देखें। ये भाईजान गाड़ी हमारी हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी अभी स्टार्ट खड़ी है। तो आप देख सकते हैं कितनी स्मूथ खड़ी हुई है गाड़ी। ठीक है, तो बाकी की फिटिंग मैं अभी इसकी करूँगा। गाड़ी को तकरीबन एक घंटा हो गया स्टार्ट किए हुए। तो गाड़ी ये देख लें आप पानी। जानून फिटिंग पे हुई है गाड़ी। तो अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी ओके हो चुकी है। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह अगली वीडियो में मिलते हैं।